आज मैं आपको ग्राइंडिंग करने के लिए बता रहा हूँ, तो बने रहिए हमारे साथ। तो फ्रेंड, ये ग्राइंडिंग के लिए 80 का लगता है पेपर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि ग्राइंडिंग कैसे होता है, तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो लकड़ी आता है हमारे पास, उसको पहले ग्राइंडिंग किया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ग्राइंडिंग किसे कहते हैं, जैसे साइड में ये ग्राइंडिंग हुआ है। तो आप वीडियो में तो देखे हैं कि कैसा कि ग्राइंडिंग हुआ है। तो फ्रेंड्स उसके बाद सीलर इस पे लगता है। तो सीलर के लिए मैं किसी दिन वीडियो बना के डाल दूँगा, आप देख सकते हैं। उसके बाद आता है बफिंग का। तो बफिंग के लिए मैं दिखा देता हूँ, आप देखिए। इसका मकीटा कंपनी आता है, तो आप उससे लेके आप बफिंग कर। एक मशीन है मकीटा का जो चलता है ऐसे। तो फ्रेंड, इससे क्या होता है कि जब हम सीलर इस पे मार देते हैं लकड़ी पे, उसके बाद हम इस पे ये पेपर मारते हैं, पेपर। तो इसके बाद हम फिर कलर करते हैं, कलर भी करते हैं और लेकर भी मारते हैं। तो लेकर और सीलर का वीडियो मैं बना के आप लोगों को दिखा दूंगा। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे चलता है।
और ये ऐसे बफिंग किया जाता है। जैसे देख सकते हैं ये इतना बफिंग हुआ है, इतना बफिंग हुआ है, अभी इतना बाकी है। तो आप देख सकते हैं अगर जब लकड़ी का काम करते हैं तो आपके लिए परफेक्ट है ये मशीन। आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं कहीं भी नेट पर देख के। तो फ्रेंड्स अगर आप लकड़ी का काम करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा पावरफुल है ये मशीन। तो आप ले सकते हैं और उस पर आप फिनिशिंग कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए और अगर आप चैनल पर नए आ गए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे रिलेटेड वीडियो मैं